हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है एंड्रॉयड सॉल्यूशन में। आज हम बात करेंगे Redmi 5A, जो अभी नया नया Xiaomi को जो नया नया सेट आया है। बहुत लोग शिकायत कर रहे हैं कि हमारे सेट में बार बार बीप बीप का साउंड जो आ रहा है, उस बीप बीप के साउंड की वजह से वो लोग बहुत ही परेशान हो जा रहे हैं। अभी मैं आप लोग को दिखा सकता हूँ। अभी अभी मेरे मोबाइल में एक नोटिफिकेशन आया है। ये जो नोटिफिकेशन आ रहा है वोडाफोन की तरफ से या कोई अदर सिम की तरफ से जो नोटिफिकेशन आ रहा है, इस नोटिफिकेशन के आने की वजह से वो जो साउंड है वो साउंड आ रहा है। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे हम इसको रोक सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो हम टूल्स में जाएंगे, टूल्स मेन्यू में जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं टूल्स मेन्यू है। ये टूल्स मेन्यू पे हम क्लिक करेंगे। टूल्स मेन्यू में क्लिक करेंगे। टूल्स मेन्यू में क्लिक करने के बाद हम इसमें सिम टूल किट के का ऑप्शन ढूंढेंगे। इसमें सिम टूल किट का मेरे में ऑप्शन नीचे है, तो मैं सिम टूल किट के ऑप्शन में क्लिक करूँगा। ये मैंने क्लिक कर दिया। इसको क्लिक करने के बाद हम सिम टूल किट 1 जो मेरा पहला है, इसको हम पहले पर क्लिक कर दिया। इसमें क्लिक करने के बाद हमें फ्लैश म्यूजिक पूरे जो ऑप्शन आ रहे हैं, हमको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमको फ्लैश से मतलब है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले फ्लैश में क्लिक करेंगे। फ्लैश में क्लिक करने के बाद हमें एक्टिवेशन है जो है, सॉरी, जो एक्टिवेशन है, एक्टिवेशन के हम ऊपर क्लिक करेंगे। एक्टिवेशन क्लिक करने के बाद हमें 3 ऑप्शन आता है, एक्टिवेट, डीएक्टिवेट, लॉन्च, फ्लैश। तो हम क्या करेंगे, इसको हम डीएक्टिवेट करेंगे। मैंने यहाँ पे डीएक्टिवेट कर दिया है। ये हमारा अब क्या हो गया, ये डीएक्टिवेट हो गया। डीएक्टिवेट होने के बाद अब हमें नोटिफिकेशन जो आएगा उसका हमके साउंड नहीं आएगा। तो मैं आशा करता हूँ आप लोग ये समझ गए होंगे।